So a very good evening to all our attendees today. Today we are present once again with Dr. Anuj Rastogi and Dr. Digvijay Singh. So today we are going to have a session on the most precious way we see the world is our eyes, and starting from the child birth till the time we are living in this earth, we need to see the beautiful whole world through our eyes. But many times when the children are growing up, be it at an early age of their life or when they are at their adolescent, we need to concern a lot. So today we are going to have a lot of doubt of ours get clear with Dr. Anuj Rastogi and Dr. Digvijay Singh. So when we are having these experts are with us, it's a privilege and honor to have both on board. Dr. Digvijay Singh, a pediatric ophthalmologist and a strabismology, neuro-ophthalmology and glaucoma specialist, director and lead surgeon with Noble Eye Hospital. So today it's an extreme pleasure to have you on board, sir. So Dr. Digvijay Singh, I'm happy to receive you. And with this, I would request Dr. Anuj Rastogi, sir, to please take it forward. Thank you, Deepmanji, and you have very rightly said, vision is the greatest asset, one of the greatest asset of your child life. So it should be, that is why it should be cared for. And now, like India is also changing and we are having more and more super specialists in pediatrics also. And today I'm feeling lucky to talk to Dr. Digvijay Singh, who is a pediatric ophthalmologist. There are very few as right now in India, hardly there are 25 to 30 pediatric ophthalmologists, but fields are changing and things are changing. And we will take it forward and we will show you how it is changed now. The whole world is changed now. Even we are competing with the developed world, and we will see how pediatric ophthalmologist is different than adult ophthalmologist and how we can help our children through that. Good evening, Dr. Digvijay. Good evening, Dr. Rastogi. Pleasure to be here. Yeah, thank you. Dr. Digvijay, बताइए आजकल जैसे सबसे पहले हम न्यूबॉर्न से शुरू करते हैं. एक नॉर्थ में एक बड़ा कल्चरल बिलीव है कि अगर बच्चे की आंख में काजल या सुरमा डालें तो उनकी आंखें बड़ी बड़ी हो जाती हैं और सुंदर लगती हैं. Do you agree with this fact? नहीं, this is just a myth. ये सिर्फ एक लोगों का वहम है, समय के साथ ऐसा बन गया है in a form of beautification. पर actually काजल या सुरमा आंखों के लिए recommended नहीं है, बच्चों की आंखों के लिए. और खासतौर पे कई बार वो चीज इन्फेक्शन कर देती है, एलर्जीज कर देती है. सो हम लोग इस चीज को रेकमेंड नहीं करते. राइट सर, अक्सर देखा गया है छोटे बच्चों की आंख से डिस्चार्ज होता है तो डॉक्टर उन्हें एंटीबायोटिक्स प्रोवाइड करते हैं और वो ठीक भी हो जाती है. तो ऐसे में जब उनकी आंखें चिपक रही हो तो उसे कैसे केयर करना होगा बिसाइड एंटीबायोटिक्स, उसकी क्लीनिंग कैसे करनी चाहिए? मेनी टाइम्स चिल्ड्रन में देयर इज अ डक्ट, जो नेसोलैक्रिमल डक्ट है, जो आंख से गले तक जाती है. हम सब ने देखा है कि अगर हम अपनी आंख में ड्रॉप डालें, इफ वी पुट एन आई ड्रॉप, वी गेट दैट बिटर सेंसेशन, एक कड़वापन सा गले में आता है. तो वो वही डक्ट है जो उस ड्रॉप को आंख से गले तक ले जाती है. सो बच्चों में ये कई बार डेवलप नहीं होती पूरी तरह से, ये अभी बन रही होती है और वो ब्लॉक्ड होती है. तो ऐसे केसेस में व्हेन दे आर प्रोड्यूसिंग द टीयर्स, उनके आंसू बन रहे हैं, दोज टीयर्स दे एक्चुअली कम आउट. एंड बिकॉज दे आर नॉट क्लीनिंग द आई प्रॉपरली, द आई गेट्स इन्फेक्टेड सेकेंडरली, क्योंकि उस ट्यूब के अंदर स्टैग्नेंट वाटर टीयर्स इकट्ठा हो गया. इस केस में वन शुड बी एबल टू क्लीन द आई विद अ सर्टन फॉर्म ऑफ मसाज and with warm water and cotton. तो जो मसाज है मैं आपको बताता हूँ, हमें इस कॉर्नर में स्मॉल फिंगर से ऐसे 5 टाइम्स रोटेट करके इसको नीचे पुल करना होता है. 1, 2, 3, 4, 5 एंड डाउन. तो ऐसा मसाज एज पर द रिकमेंडेशन ऑफ द डॉक्टर दिन में मल्टीपल टाइम्स करना होता है. एंड यू कैन क्लीन द आई विद वार्म वाटर एंड कॉटन. अपार्ट फ्रॉम दैट, जैसे आपने बताया, समटाइम्स एंटीबायोटिक ड्रॉप्स आर प्रिस्क्राइब्ड एंड दोज हैव टू बी यूज्ड बाय द पेरेंट्स फॉर द चिल्ड्रन. Okay. And डॉक्टर साहब, कब बच्चे को दिखना शुरू हो जाता है? Because this is very important to know. So at birth, जब बच्चा born होता है, चाहे वो premature है या फिर वो full term पे born हो रहा है, उसको vision होती है. सिर्फ कुछ milestones vision के बाद में achieve होते हैं. जैसे for example,
बच्चों का जो प्यूपुलरी रिएक्शन है वो कई बार थोड़ा लेट आता है, या फिर बच्चों का अबिलिटी टू फॉलो एन ऑब्जेक्ट कि कोई ऑब्जेक्ट लेफ्ट से राइट जा रहा है वो नॉर्मली 4 वीक्स की एज पे आता है, बट विजन, बेसिक विजन बच्चे की बर्थ पे होनी चाहिए। सो अगर बच्चा बर्थ पे रोशनी की तरफ फोकस नहीं कर रहा है या किसी पॉइंट की तरफ फोकस नहीं कर रहा है तो आपको थोड़ा सा अलर्ट होना है। बट यस, कई बच्चों में इट इज पॉसिबल दैट वो बिल्कुल बर्थ पे फोकस नहीं करें, उनको 4 वीक्स लग सकते हैं टू एडजस्ट एंड टू फॉलो ऑब्जेक्ट्स, जिसको हम लोग एज अ माइलस्टोन गिनते हैं। राइट सर, एक आपने अभी प्रीमेच्योर बच्चों के बारे में बताया, क्या उनके अंदर भी कुछ खास ध्यान रखना होता है जो आजकल जैसे एडवांसमेंट न्यूनेटल एडवांसमेंट के साथ प्रीमेच्योर बच्चे काफी बचने लगे हैं, 28 हफ्ते के 26 हफ्ते के, मतलब 6 महीने के 7 महीने के बच जाते हैं, तो उनके उनकी आंखों को में भी कुछ खास ख्याल रखना होगा हमें? So, yes, जो प्रीमेच्योर बच्चे हैं उनका रेटिना विच इज द बैक लेयर ऑफ द आई अभी फुली डेवलप नहीं होता। आजकल बच्चे 6 महीने 7 महीने की एज पर भी बॉर्न हो जाते हैं, ऐसे आप बता रहे हो, बिकॉज ऑफ एडवांसमेंट, एंड यू नो इवन 800 ग्राम के 600 ग्राम के 1200 ग्राम के बच्चे भी सर्वाइव करते हैं। तो ऐसे बच्चों में क्योंकि वो रेटिना डेवलप नहीं होता, उसमें एक बीमारी आ सकती है विच इज कॉल्ड रेटिनोपैथी ऑफ प्री मेच्योरिटी। सो फॉर दैट पर्टिकुलर डिजीज ऑफ द रेटिना, यू नो वन हैज टू डू अ स्क्रीनिंग ऑफ द चाइल्ड, बच्चे के आई को बिल्कुल वहीं पर, चाहे नियोनेटल आईसीयू में, चाहे हॉस्पिटल में, चाहे घर ले जाते ही एक बार आई डॉक्टर से जरूर चेक कराएं, क्योंकि ये बीमारी अगर रेटिना में रहे तो ये रेटिना में ब्लाइंडनेस भी प्रोड्यूस कर सकती है, बिकॉज इट कैन कॉज अ रेटिनल डिटैचमेंट, और ये हमें आजकल देखने को मिल रहा है। बट क्यों, आप आई थिंक एज अ न्यूरोनेटोलॉजिस्ट, आप एक पीडियाट्रिशियन हैं, आप लोग भी केयर करते होंगे, ऑक्सीजन इज नोन टू बी वन ऑफ द रिस्क फैक्टर्स, तो आप लोग ऑक्सीजन मॉनिटर करते हैं इन द आईसीयू, एंड हाउ डू यू मैनेज दैट पोर्शन? हम लोग ब्लेंडर्स यूज करते हैं, ऑक्सीजन ब्लेंडर, एंड वी ट्राई टू ऑप्टिमाइज ऑक्सीजन लेवल ऑफ द चाइल्ड of the baby. Absolutely. So pure oxygen is considered to be a risk factor for this. So aajkal ICU mein bhi care better ho gaya hai. So isliye retinopathy of prematurity, you know, in the little better developed bachchon mein nahi hame mil raha in the bigger cities and centers, but abhi bhi you know smaller places mein wo ek problem hai and we are trying to address it. Okay. तो सर, जैसे बच्चे हमारे पास आते रहते हैं जनरल चेकअप के लिए, एज सच उनकी आंखों में अगर हमें कोई कंप्लेंट नहीं दिखाई देती है, वाइट रिफ्लेक्स की नहीं दिखाई देती, तो हमें उन्हें कब रिफ्रैक्टरी एरर के लिए या जनरल चेकअप के लिए ऑप्थल्मोलॉजिस्ट के पास भेजना चाहिए? कब आपके पास उन्हें आना चाहिए जब आई की कोई कंप्लेंट नहीं है उनको? करेक्ट। सो हमारा एक अभी रिसेंटली एक एक्सपर्ट ग्रुप्स का मीटिंग हुआ था, व्हिच वाज एक्सपर्ट ग्रुप्स ऑल द पीडियाट्रिक ऑप्थल्मोलॉजिस्ट, जैसे आपने बताया कि देयर इज अ वेरी लिमिटेड नंबर इन द कंट्री, और उस मीटिंग में इट वाज डिसाइडेड दैट 4 years is the right time when the child should have the first eye exam. Globally, ये वेरी करता है, in developed countries where the healthcare facilities are better, they are looked at an even younger age. But typically, India में preschool, before your child joins school, you should get one eye examination done. 4 years is roughly the age. In case में उसको refractory error declare होती है, तो क्या उसके जो जो उसको measurement का chart है, refractory error measure करने का तरीका है? Is that same with the adult way or it is different? एक चार्ट वाला चार्ट होता है, 10 फीट की दूरी पे लगा रहता है, उसको पढ़ाया जाता है, जैसे मेरा चश्मा जब भी चेक होता है मेरा नंबर, उसमें पूछते हैं ई की जो लैग है किधर है, अप है डाउन है, या उसमें जो लाइन है उसके हिसाब से नंबर होते हैं, सभी लोग जानते हैं, तो क्या यही तरीका है बच्चों का भी विजन चेक करने का, या वही क्राइटेरिया लगता है जो एडल्ट के लिए और बच्चों के लिए डिफरेंट है? नहीं, आपका बहुत वेरी गुड क्वेश्चन एक्चुअली। सो जो आप वर्ड कह रहे हैं रिफ्रैक्टिव एरर, ऑडियंस के लिए मैं बता दूं, रिफ्रैक्टिव एरर मींस बच्चे की आई में वीकनेस होना, चश्मे की रिक्वायरमेंट होना, एंड बच्चे हम जानते हैं कि कोऑपरेटिव नहीं होते, और इट डिपेंड्स ऑन द एज ऑफ द चाइल्ड कि हम क्या तरीका अपनाते हैं। सो देर आर डिफरेंट स्क्रीनिंग डिवाइसेस जो बच्चों में हम लोग यूटिलाइज कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जो बहुत छोटे बच्चे हैं, 1 ईयर से कम बच्चे हैं, बिल्कुल बेबीज हैं, उसके लिए अलग चार्ट्स यूज करते हैं जिसको हम लोग टेलर एक्विटी चार्ट्स कहते हैं। उसमें चार्ट्स में स्पेशल स्ट्राइप्स बनी होती हैं। कुछ चार्ट्स होते हैं जो पिक्चर चार्ट्स होते हैं, बच्चे को एप्पल का पिक्चर या कोई और पिक्चर्स दिखाया जाता है। देन यू हैव यू नो डिफरेंट टाइप्स ऑफ चार्ट्स जिसमें यू नो देयर विल बी सम इमेजेस और फिगर्स ऑफ सीज दैट यू कैन शो। बच्चे को हम पैकमैन दिखाते हैं कि कहाँ इसका माउथ है। सो एक इंटरैक्टिव तरीके से विजन ली जाती है, बिकॉज नॉट अप टू यू नो 4 ईयर्स ऑफ एज और 5 ईयर्स ऑफ एज चिल्ड्रन का जो अल्फाबेट रीडिंग है वो इतना हमारे को रिलायबल नहीं लगता। अपार्ट फ्रॉम दिस, देन देयर आर स्पेशल मशीन्स
इन वेरी यंग चिल्ड्रन तो हम कुछ रीड ही नहीं करा सकते. इन दोस देयर आर वेरी स्पेशल मशीन्स व्हिच डायरेक्टली मेजर द पावर एंड देन बेस्ड ऑन आवर एक्सपीरियंस एंड मैनुअल चेकअप्स वी आर एबल टू यू नो जज द पावर एंड गिव द करेक्ट ग्लासेस. एंड आपने राइटली पॉइंट आउट किया दैट बच्चों और एडल्ट्स का पावर देने का सिस्टम इज डिफरेंट बिकॉज वी नो दैट ऑलमोस्ट ऑल चिल्ड्रन विल हैव सम पावर व्हेन दे आर बोर्न एंड दिस पावर एट बर्थ कुड बी वेरी हाई. इट कुड इवन बी एज हाई एज 4 or 5. But we know that within the first year, your power fat se niche aayegi and it will come down to maybe 1 or 2. And after that, it could go on to increase again. But so we know that agar your power within the required, you know, within the expected power band hai, toh fir hume dene ki zarurat nahi hai because itna toh shayad normal bachche mein rahega hi. But adults mein koi bhi power aati hai, you often have to give it. So that is how little children and adults are different. Okay. एक अक्सर ऐसा होता है कि कुछ बच्चों की जो एक आई बॉल आउट हो जाती है या तो देखते हुए ऊपर चली जाती है नीचे चली जाती है जिसे स्क्विंट भी कहते हैं. एक तो बड़ा कॉमन एसोसिएशन है, जब वो पैदा होते हैं तो उनकी आंखें ठीक होती हैं, जब उन्हें बुखार खांसी या कुछ होता है तो उनकी आंख में फर्क आ जाता है. और कई बार पेरेंट्स को लगता है कि कुछ स्ट्रांग दवाई दे दी डॉक्टर ने जिसकी वजह से उसकी आंख घूम गई है. कि आप इस बारे में बताइए कुछ, क्या दवाइयों से होता है या वो कोई डीकंपनसेट हो जाती है जो पहले से ही उनके वीकनेस है आंखों में? करेक्ट. सो नॉर्मली जब बच्चा बॉर्न होता है तो उसकी दोनों आईज एक फ्लक्स में होती हैं, एक आपसी बैलेंस बनाने की कोशिश में होती है. सो हम लोग पहले 4 से 6 महीने में कभी स्क्विंट डायग्नोज नहीं करते. हम कहते हैं कि बच्चे को ऑब्जर्व करें. नॉर्मली आफ्टर 6 months ऑफ एज बोथ आईज शुड बी एबल टू जनरेट और फाइंड देयर बैलेंस. Now this balance is a very delicate balance because it is based on muscles which are pulling the eye in and muscles which are pushing the eye out. So wo jo balance hai, kai baar jab bachcha bimar padta hai, you know, when there is, he's admitted, he's very weak or he's developed some power in the eyes, this balance can get, you know, imbalanced and squint ban jata hai, where one eye is looking somewhere and the other eye is looking somewhere else. Bahut se bachchon mein koi specific karan nahi nikal pata hai squint ka. And those children, you know, will have squint from very early age, 6 months, 1 year of age ke aaspaas. Aur par jo baad mein develop hota hai, late onset, uska reason normally koi na koi rehta hai. Ya to wo specs ka number tha, koi illness hui, koi usko nerve mein problem aayi, koi brain mein issue aaya. So kuch na kuch association uski rehti hai. To us association ko hum find out karte hain. And treatment is accordingly, treatment for these squints. और आप जैसे आप हैं बहुत पीडियाट्रिशियंस, हमें मेरे पास स्क्विंट्स भेजते हैं पीडियाट्रिक ऑप्टोमेट्रिस्ट के पास, तो हम लोग पहले ये असेस करते हैं कि ये किस एज से है, पुरानी फोटोज देखते हैं और फिर जज करते हैं कि किस टाइप का स्क्विंट है और इस स्क्विंट की फर्दर हम क्या ट्रीटमेंट करेंगे. अच्छा, ये जो स्क्विंट है इसमें कॉस्मेटिक जो डिफरेंस लगता है उसके अलावा भी कुछ आंख में कुछ कमी आ जाती है अगर स्क्विंट को ट्रीट ना करें या लेट कर दें ट्रीटमेंट को? Yes, बिल्कुल. So people tend to think that squint is only a cosmetic problem. लोगों को लगता है सिर्फ सुंदरता की दिक्कत है, but actually वो नहीं है. Squint के दो major problems हैं जो बच्चों में produce करता है. एक कि squinting eye जो है वो eye weak हो जाती है धीरे धीरे, क्योंकि brain दो images एक साथ नहीं देख सकता. Brain ऐसा नहीं कर सकता कि मैं एक eye से कुछ देख रहा हूँ और squinting eye जो कहीं और देख रही है उससे मैं कुछ और देख रहा हूँ. तो वो squinting eye को suppress कर देता है, दबा देता है या उसको lazy eye बना देता है. एक disease called amblyopia. तो उससे क्या होता है, विद टाइम वो आई वीक होती चली जाती है. दी अदर प्रॉब्लम दैट स्क्विंट कैन कॉजेस कि बिकॉज दोनों आईज एक साथ वर्क नहीं कर रही तो डेप्थ परसेप्शन लॉस्ट हो जाती है. चाइल्ड इज अनेबल टू फाइंड कि चीज कितने डेप्थ में है, उसके कितने मेरे से दूर कौन सी चीज है. तो दैट डेप्थ परसेप्शन या बाइनोक्युलैरिटी यूजिंग बोथ आईज टुगेदर, दैट गेट्स लॉस्ट. एंड व्हेन दैट गेट्स लॉस्ट, फ्यूचर में इन लॉट ऑफ प्रॉब्लम्स चाइल्ड में फेस, ड्राइविंग में प्रॉब्लम आ सकता है कि मेरे से अगली गाड़ी कितनी दूर है, मैं कब ब्रेक लगाऊं जब वो बड़ा होगा, या फिर उसको प्रॉब्लम आ सकता है स्पोर्ट्स में बॉल कैच करने में या डे टू डे स्टेयरकेस उतरने में करने में, उसका कॉन्फिडेंस नहीं रहता है. और ये डेप्थ परसेप्शन सिर्फ फर्स्ट 5 to 7 years ऑफ लाइफ में ही डेवलप हो सकता है. इफ अगर उस पीरियड के अंदर अंदर स्क्विंट ट्रीट नहीं करते तो बाद में ये डेप्थ परसेप्शन प्रॉपर डेवलप नहीं होता एंड दिस रिमेन्स अ प्रॉब्लम फॉर लाइफ. सो दैट इज वाई वी रेकमेंड दैट स्क्विंट ट्रीटमेंट शुड बी डन अर्ली इन चाइल्डहुड एंड ऑल पीडियाट्रिशियंस शुड, यू नो, जब भी स्क्विंट मिले आप रेफर करते हैं हमारे पास. पेरेंट्स को भी अवेयरनेस होना चाहिए कि अगर ऐसा स्क्विंट लगे तो जाके आई डॉक्टर से मिले. अच्छा, तो आपने ये बताया कि अगर स्क्विंट को राइट टाइम पे इलाज नहीं करेंगे तो जो स्ट्रांग आई है वो तो स्ट्रांग रह जाएगी और जो वीक आई है या जो स्ट्रांग नहीं भी है, जो आउट हो रही है, वो वीक हो जाएगी. मतलब फिर उसके अंदर विजन जा सकता है या विजन बहुत कम रह जाएगा. तो एक बच्चे का सेंस ऑर्गन खराब हो जाएगा जिससे वो सब कुछ सीखता है.
एंड दैट विल बी फॉर लाइफ. तो इसके लिए मैंने देखा कुछ आप लोग पैच वगैरह यूज करते हैं बच्चे के, तो जो राइट आई है, जो ठीक आई है, उस पर आप एक पैच लगा देते हैं. बट ये आप ठीक आई पे पैच लगा देते हैं और जो वीक आई है उसके लिए तो कुछ करते नहीं. सो हम लोग जो करते हैं सर, उसमें हम एक तो ग्लासेस देते हैं. सो हम लोग स्ट्रॉन्ग आई और वीक आई को कई बार डिफरेंट पावर ग्लास देते हैं. सो ग्लासेस इज द फर्स्ट स्टेप. सेकेंड, जो हम पैच करते हैं, व्हेन वी पुट अ पैच टू द स्ट्रॉन्ग आई, वी वॉन्ट द वीक आई टू सी. अभी वो लेजी आई हो गया है, दैट आई इज नॉट सीइंग. सो व्हेन द पैच इज पुट ऑन द स्ट्रॉन्ग आई एंड द चाइल्ड इज फोर्स्ड टू सी फ्रॉम द वीक आई, तो अपने आप ब्रेन के लेवल पे उसकी विजन डेवलप होती चली जाती है. बिकॉज विजन जो है वो एक्चुअली आई नहीं खराब हुई, वो ब्रेन लेवल पे परसेप्शन खराब हो गई उसकी, क्योंकि ब्रेन ने उसको बंद कर दिया देखने से भी. उसको अच्छा इमेज नहीं लगा, उसने उसको देखना ही बंद कर दिया. तो वो जब उसको फोर्स किया जाता है तभी वो इंप्रूव होता है. इसका मैं अक्सर अपने पेशेंट्स को एग्जाम्पल देता हूँ कि भाई जैसे मैं नॉर्मली राइट हैंडेड हूँ, मैं राइट हैंड से सारा लिखता हूँ. अब सपोजिंग मैं अपने आप को बोलूँ कि नहीं, आज से मैं लेफ्ट हैंड से लिखूंगा, तो शायद मेरा ब्रेन नहीं मानेगा. मैं कहूंगा क्यों, बट खुदा ना खास्ता मेरा राइट हैंड फ्रैक्चर हो जाए और मेरे को स्लिंग में डालना पड़े, आई विल बी फोर्स्ड टू राइट विद द लेफ्ट हैंड. तो तब मैं लेफ्ट हैंड से लिखूंगा भी और मेरी हैंडराइटिंग भी लेफ्ट हैंड से धीरे धीरे इंप्रूव होगी. सिमिलरली अगर हम राइट आई को पैच कर देंगे, जो कि बेटर आई है फॉर एग्जाम्पल इन अ पेशेंट, तो जो स्क्विंट वाली आई है वो देखेगी भी और धीरे धीरे इंप्रूव भी होगी. जो पैच लगवा के कितने कितने समय में आप लोगों के पास आना चाहिए उसको, क्योंकि अब आई कैसे इंप्रूव कर रही है नहीं कर रही है ये कैसे, मतलब मैंने देखा है बच्चे पैच लगा के फिर भूल जाते हैं ऑप्टोमोलॉजिस्ट को, वो एक ही पैच को यूज करते रहते हैं. एक्चुअली जो है आई, बिकॉज पैचिंग से हमारा जो गुड आई है उसका भी वीकनेस होने का एक थोड़ा रिस्क रहता है, स्मॉल रिस्क बट है. सो नॉर्मली हम लोग ऑलवेज पैच लगाने के बाद पहले 1 month पे फॉलोअप कराते हैं, फिर 2 या 3 months पे कराते हैं, बेस्ड ऑन कैसे कैसे विजन इस आई का इंप्रूव हो रहा है. अगर हमें लगता है कि सिर्फ पैचिंग से इंप्रूव नहीं हो रहा, तो कुछ कंप्यूटर बेस्ड थेरेपीज अब आ गई हैं आजकल जो हम यूटिलाइज करते हैं, और विजन थेरेपीज जिसको हम कहते हैं, टू इम्प्रूव द विजन ऑफ दैट आई और टू इम्प्रूव द स्क्विंट इन दैट आई, सम मसल एक्सरसाइजेस दैट वी डू. सो इट यू नो, सो फॉलो अप इज वेरी इंपॉर्टेंट, ताकि आई डॉक्टर जज कर सके एंड टू डिसाइड कि वेदर द पैचिंग शुड कंटिन्यू और वी शुड चेंज ट्रीटमेंट और इंक्रीज द पैचिंग और डिक्रीज द पैचिंग, व्हाट शुड हैपन. बिकॉज यू कैन पुट पैचिंग फ्रॉम 2 hours a day, 4 hours a day, 6 hours a day, 12 hours a day, all waking hours, so there are different types of patching. Okay. एंड जो बच्चे पैच नहीं लगवाएंगे तो क्या उसमें कोई ड्रॉप डाल के काम कर सकते हैं, जैसे उस आंख में कुछ ड्रॉप डाल दें जो ठीक वाली आंख है, जिससे वो थोड़ा कम देखे और जो कमजोर आंख है वो थोड़ा ज्यादा देखे, ऐसा कुछ करते हैं हम लोग, क्योंकि बच्चों को पैच लगाना भी थोड़ा मुश्किल है. यस यस, एक्चुअली दैट इज, हम क्या करते हैं, जो स्ट्रॉन्ग आई है उसको वीक कर देते हैं ड्रॉप्स डाल के, जैसे हम लोग डायलेटिंग ड्रॉप्स डालते हैं आई चेकअप के टाइम, बट उसका इफेक्टिविटी पैच से कम रहता है, तो हमारी प्रेफरेंस नहीं रहती. वो हम सिर्फ तब करते हैं रेयर सर्कमस्टांस में कि बच्चा बिल्कुल नहीं लगा पा रहा, सोशली कॉन्शियस हो गया है, या फिर हमें पता लगा, हमें लगता है कि भी इसने पैचिंग कंप्लायंस नहीं है, तो एटलीस्ट ड्रॉप्स के बहाने फिर बच्चे के हाथ में कंप्लायंस नहीं रहती, उसको उतार नहीं सकता, चीट नहीं कर सकता. ड्रॉप एक बार डल गया तो वो आई लॉन्ग टर्म के लिए डायलेटेड रहती है, तो वीक रहती है. बट उसका ड्रॉबैक ये है कि जब हमने पैच लगाया तो चलो 5-6 hours बच्चे का ये वाला आई अच्छा आई क्लोज रहा, दूसरा आई से काम किया, लेकिन जब उसने जैसे कोई अपना पढ़ाई करना है, एग्जाम करना है, सिचुएशन है, तो वो पैच उतार के राइट आई नॉर्मली यूज कर सकता है. ड्रॉप के साथ फिर वो लॉन्ग टाइम वीक रह जाती है, यू नो वीक सेट एंड वो ठीक से नहीं देख पाती, सो थोड़ा सा वो थोड़ा डिस्ट्रेसिंग भी हो सकता है बच्चे के लिए. इट इज, सो पैच इज प्रेफर्ड, but drop is an alternative option. Okay sir, thoda patch ke bare mein aur detail mein bataiye, kya different type ke patch aate hain ya ek common patch hi hota hai, kyunki patches alag aate hain, main aapko ek dikhata hu. Dikhaiye sir. So basically jo eye patch hai wo kuch aisa dikhai deta hai, iske upar kuch cartoon, ha so kuch cartoons bane hote hain, kuch skin colored ke eye patches aate hain alag alag companies ke, piche ye aise khul jata hai bandaid ki tarah, jaise normal bandaid hota hai ghar mein, और इसको आप खोल करके आई के ऊपर ऐसे लगा देते हैं, तो उससे क्या होता है, इस आई से वो देखता रहता है ये आई बंद है, और ऊपर से हम स्पेक्स पहना देते हैं ऐसे, सो वो अंदर लगा रहता है. सो ऐसे साइजेस आता है, ये बड़ा साइज है, ये छोटा साइज है, इससे भी छोटा साइज छोटे बेबीज के लिए. सो 1 year के बेबीज, 6 month के बेबीज से लेकर के 10-12 years के बेबीज और अडल्ट तक के अलग अलग पैचेस आते हैं, कुछ स्किन कलर, कुछ कार्टून बेस्ड आते हैं. आजकल बच्चों को कार्टून का शौक बना रहता है, तो उसके बेसिस पे कई पैचेस पे ऐसे दिखाते हैं आपको, ऐसे पैचेस भी आते हैं क्लॉथ के,
कपड़े के पैचेस भी आते हैं, कुछ ऐसे हैं जो स्पेक्स पे लग जाते हैं. सो डिफरेंट डिफरेंट, सो बेस्ड ऑन जौन सा पैच उस बच्चे को कंफर्टेबल लगे हम पैच एडवाइस करते हैं. जो पेरेंट्स हैं उनकी एक बड़ी सोच होती है, इसकी आदत तो नहीं पड़ जाएगी. जो भी जब भी आप उन्हें कोई भी नई थेरेपी या कुछ बताना चाहते हो तो उनको ये रहता है कहीं इसकी आदत तो नहीं पड़ जाएगी पैच की. तो नहीं नहीं पैच बल्कि उल्टा रिवर्स है. पैच सिर्फ एक पर्टिकुलर पीरियड के लिए देके हमें हटा देना है. सो पैच की हैबिट नहीं पड़ती. और ग्लासेस की तो हम चाहते हैं कई बार की हैबिट पड़े, बट ग्लासेस भी स्क्विंट के जो दिए जाते हैं वो नॉर्मल जो देखने वाले ग्लासेस हैं उससे थोड़ा अलग होते हैं. स्क्विंट के ग्लासेस हायर पावर के देते हैं, प्लस के देते हैं, और विद समय वो हम उसको धीरे धीरे कम कर देते हैं एज द चाइल्ड ग्रोज अप. बट जो आदत की जहां तक की बात है भी, वो नॉर्मली इस टाइप की चीज की जो भी चीज यू नो अबनॉर्मल है, अनयूजुअल है, बच्चे को आदत नहीं पड़ती. ही सोशली वो कभी उसको लॉन्ग टर्म में नहीं लेते. तो वी हैव टू ऑल्सो ट्रीट इन अ पर्टिकुलर पीरियड ऑफ टाइम. सर बहुत सारे बच्चों को जब हम जब वो दूर का नहीं देख पाते हैं सर, ये बात नोटिस में आ जाती है तो पेरेंट्स आई स्पेशलिस्ट के पास ले जाते हैं और वो उन्हें एक नंबर प्रिस्क्राइब कर देते हैं, चश्मा लगवा देते हैं. क्या ये चश्मा अगर वो सारा दिन पहनना ही चाहिए जितनी देर वो वेकिंग आईज है तब पहनना चाहिए, या दो एक घंटे पहन लेते, क्योंकि बच्चों के शुरू में चश्मा पहनना बड़ा मुश्किल हो जाता है, तो उन्हें रेगुलर चश्मा पहनना चाहिए या वो कभी कभी पहन लें, इससे उनकी जो रिफ्रैक्टरी एरर है क्या अगर वो चश्मा नहीं पहनेंगे तो बढ़ जाएगी रिफ्रैक्टरी एरर उनकी? सो बच्चों को चश्मा जो प्रिस्क्राइब होता है वो सारा टाइम पहनना चाहिए कायदे से. ऐसा चश्मा रेयर ही कोई होता है जो हम कहते हैं कुछ आवर्स के लिए पहनो. वो नॉर्मली जीरो पावर का होगा, एंटी ग्लेयर होगा, स्क्रीन यूजेज के लिए होगा. आजकल एक कमर्शियल पुश है ब्लू ब्लॉकिंग ग्लासेस के लिए कि जी ब्लू ब्लॉकिंग या वो वाले ब्लू कट वाले ग्लासेस यूज कर लो. बच्चों में वो रिक्वायर्ड नहीं है. उसका मेन पर्पस जो है वो एक बीमारी प्रिवेंट करना है जिसको कहते हैं एज रिलेटेड मैक्युलर डिजनरेशन. वो ओल्ड एज में होता है. सो 20 से 40 साल के लिए तो वो फायदामंद है, बच्चों के लिए नहीं है, रिक्वायर्ड नहीं है, बट वो कमर्शियली पुश होता है. सो वही कुछ ग्लासेस हैं जो कुछ घंटे के लिए आप डाल सकते हो स्क्रीन यूजेज के टाइम. बट मेजॉरिटी ग्लासेस मोस्ट ऑफ द टाइम बच्चे को सारा समय डालना है. रीजन भी कि अगर वो नहीं डालेगा तो एक ब्लर इमेज जाता रहता है. एक बच्चे की आईसाइट हो सकता है डेवलप ना हो, धीरे धीरे लेजी आई बन जाए. दूसरा, नॉट वेयरिंग ग्लासेस से आई बॉल की लेंथ कई बार बढ़ जाती है धीरे धीरे, और वो पावर भी बढ़ती चली जाती है. सो ये एक फैक्ट है कि बच्चा ना डाले तो पावर इंक्रीजिंग का रिस्क भी ज्यादा है, और दूसरा लेजी आई होने का रिस्क ज्यादा है. तीसरी चीज, अगर मानो पावर डिफरेंस है दोनों आंख में और बच्चा सिर्फ कुछ ही घंटे डाल रहा है बाकी घंटे नहीं डाल रहा, तो ऐसे बच्चे में स्क्विंट भी बन सकता है. बच्चे की लर्निंग अफेक्ट हो जाती है अगर उसको ठीक से चीजें नहीं दिख रही. सो ग्लासेस अगर रिक्वायर्ड है तो बहुत जरूरी है. अभी करंटली हमारे इंडिया में 10-13% इज द प्रेवलेंस ऑफ मायोपिया, जिसको हम लोग शॉर्ट साइटेडनेस कहते हैं. एंड वैसे WHO हैज प्रिडिक्टेड कि भी बाय 2050 50% बच्चों में ये मायोपिया रहेगा ग्लोबली. सिंगापुर वगैरह में तो 80% बच्चे ग्लासेस डालते हैं. सो ये एक प्रोसेस हो गया, ये एक चेंज हो गया है प्रोबेबली, विच इज यू नो एवोल्यूशनरी है, जेनेटिक है, कुछ लेवल पर है कि ये भी एक रिक्वायरमेंट, ऑलमोस्ट स्टैंडर्ड रिक्वायरमेंट हो गई है. सो वो जो अभी हमारे सोशल इनिबिशंस हैं चश्मे को लेके कभी कभार, वो भी आई थिंक धीरे धीरे हट जाएंगे क्योंकि इसकी मैंडेटरी रिक्वायरमेंट ही हो रही है. ओके सर. सर बहुत से पेरेंट्स खासकर लड़कियां जब थोड़ी बड़ी हो जाती हैं तो वो चश्मा नहीं लगाना चाहती और कॉन्टेक्ट लेंस लगाना चाहती हैं, तो आप किस एज पे कॉन्टेक्ट लेंस हम यूज कर सकते हैं बच्चों के लिए, या कॉन्टेक्ट लेंस के क्या और साइड इफेक्ट्स वगैरह हैं बच्चों के लिए? सो कॉन्टेक्ट लेंस बेसिकली रेफरिंग टू एक लेंस होता है थिन सा, उसको हम आई के ऊपर लगाते हैं, ब्लैक कॉर्निया के ऊपर, जिस लेंस में पावर होता है. ये आई डोंट रेकमेंड बिलो 15 ईयर्स ऑफ एज नॉर्मली. कई केसेस स्पेशल लेंसेज होते हैं जो हम एक साल के बच्चे को भी दे सकते हैं, बट डिपेंडिंग ऑन द सिचुएशन. बट 15 ईयर्स ऑनवर्ड्स रूटीन बच्चों के लिए हम उसको यूज कर सकते हैं. वो भी आई वुड से कि सोशली यूज करें, एज अ रेगुलर रूटीन ना बनाएं, क्योंकि कॉन्टेक्ट लेंस लगाने के कुछ डिसएडवांटेजेस हैं. इन्फेक्शन का रिस्क बढ़ जाता है, ऑक्सीजन लेवल जो कॉर्निया को मिल रहा है वो थोड़ा कम हो जाता है, जो ड्राइनेस बढ़ जाता है. सब कुछ छोटे मोटे इफेक्ट्स हैं जो लॉन्ग टर्म यूज में आते हैं, तो बच्चों में वी डोंट वांट दोस. बट यस, सोशली यूज कर सकता है बच्चा इफ रिक्वायर्ड. और बेस्ट इज कि फॉर अ चाइल्ड इट इज बेटर कि एक बार आई डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन लेकर के फर्स्ट टाइम कॉन्टैक्ट लेंस बनाए, बिकॉज चाइल्ड सीख नहीं पाएगा, विल नॉट अंडरस्टैंड, शी विल नॉट अंडरस्टैंड कि कैसे उसको यूज करना है, सेफ यूज मेजर्स कैसे हैं. एज द चाइल्ड ग्रोज,
18 साल के बाद 19 साल के बाद डेफिनेटली लैसिक की ऑप्शंस अवेलेबल रहती हैं जो आप डॉक्टर से कंसल्ट कर सकते हैं, बट मोस्ट ऑफ द टाइम्स स्पेक्टिकल्स इज व्हाट यू शुड बी यूजिंग। ओके, आजकल क्योंकि जो डिजिटल गैजेटरी है वो बहुत सस्ती हो गई है और इजीली अवेलेबल हो गई है, तो बच्चे हर समय गैजेटरी पे लगे रहते हैं। आप कहीं भी जाएं तो उनके हाथ में एक गैजेट होता है, वो लगे रहते हैं। तो इसके क्या साइड इफेक्ट्स हैं और क्या स्क्रीन टाइम होना चाहिए और कैसे उसे कमबैक करें? लाइक इतना डिजिटल स्ट्रेन है, हाउ टू कमबैक दिस? बिल्कुल, ये एक्चुअली एक बहुत मेजर प्रॉब्लम हो गया है एक तो, और कोरोना कोविड पैंडेमिक के बाद और ज्यादा, बिकॉज अब बच्चे इंडोर्स भी रहे हैं, स्कूलिंग भी ऑनलाइन हो रही है, गैजेट्स हर जगह यूज हो रहे हैं, एंड डेफिनेटली ये एक प्रॉब्लम है आईज के लिए, और हम नोटिस कर रहे हैं कि इससे आईज में प्रॉब्लम आ रहे हैं। कुछ प्रिकॉशंस हैं जो आपको लेना चाहिए। फर्स्ट पॉइंट तो ये है कि स्क्रीन टाइम जितना मिनिमम हो सके उतना मिनिमम होना चाहिए, स्क्रीन टाइम जितना कम रहेगा उतना बेटर है। दूसरा है इसको एज एन इंटरवल आप लें, 15 से 20 मिनट से ज्यादा कंटिन्यू स्क्रीन ना देखें, फिर ब्रेक लें, फिर चाहे 15 से 20 मिनट देख लें, सो एक काइंड ऑफ 20-30 मिनट्स के स्ट्रेचेस में देखें। बट स्कूल के क्लासेस के साथ आप देखते हैं कि पहले जो स्कूल में क्लासेस बच्चे खुद लेते थे वहां पर यू नो 3-4 क्लासेस के बाद ब्रेक होती थी, अब हर क्लास के बीच में मोस्ट स्कूल्स भी ऑनलाइन स्कूल्स भी ब्रेक दे रहे हैं, तो उस ब्रेक में बच्चा जाए विंडो से बाहर देखे 30 सेकेंड्स, आसपास वॉक अराउंड करे, स्क्रीन पे ना रहे। दूसरी चीज है कि स्क्रीन की ब्राइटनेस मॉडरेट रखें, स्क्रीन को थोड़ा डिस्टेंस पे रखें अपने से, अगर मोबाइल वगैरह है तो 33-50 सेंटीमीटर, मोबाइल हम वैसे रेकमेंड नहीं करते बच्चों में ज्यादा, आईपैड है, टैबलेट्स हैं 50 सेंटीमीटर पे रखें, लैपटॉप 50 सेंटीमीटर के डिस्टेंस रखें, टीवी और दूर करें, सो डिस्टेंसिंग इंपॉर्टेंट है, ब्राइटनेस मॉडरेट होना चाहिए, रेगुलर ब्रेक्स लीजिए, आईज फ्रीक्वेंटली ब्लिंक करें, बच्चे अक्सर खो जाते हैं स्क्रीन में, बिल्कुल ब्लिंक करना छोड़ देते हैं, सो ब्लिंकिंग ऑफ आईज इज वेरी इंपॉर्टेंट। And among you know the whole thing is to do more outdoor activities. So compensate करें, अगर आप कर रहे हैं screen time near activity तो बच्चे को बोलो बाहर भी जाके activities करें, और diet बहुत important है। हम rule 20-20-20 का rule बताते हैं कि 20 फीट पे अगर आप online बैठे हैं तो 20 मिनट के बाद 20 फीट की दूरी पर देखें और 20 सेकंड तक देखें और अपनी आंख पलके झपकें जिससे कि आपको tear production शुरू हो और आपकी आंख dry ना। बच्चे की आंखें चश्मा उतर सकता है गाजर खाने से या विटामिन ए लेने से, और डाइट का क्या पॉजिटिव रोल? ऐसा बहुत ही रेयर है कि स्पेक्टिकल पावर डाइटरी डेफिशिएंसी से लग रहा हो, ऐसा आमतौर पे नहीं होता है, पावर अलग होता है, डाइट अलग होता है, पर दैट सेट डाइट बहुत इंपॉर्टेंट है आईज के लिए। आईज जो है, जो रेटिना है, जो सेल्स हैं, वो बहुत हाई डिमांड सेल्स हैं, उनको बहुत ज्यादा एनर्जी चाहिए, सारा टाइम वर्क कर रहा है, रात में हम सो भी रहे होते हैं तब भी आईज घूम रही होती है, रेटिनाज में कॉन्स्टेंटली एक प्रोसेस चल रहा होता है, एक सेल्स का रीजनरेशन चल रहा होता है, एक इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी चल रही होती है, सो इट्स अ वेरी हाई डिमांड थिंग। तो इसका जो डाइट है हम इसको इस तरीके याद रख सकते हैं कि A, C and E, ACE, तीन मेन विटामिन रिक्वायर्ड है। विटामिन ए जो हमारे को गाजर, कैरेट, चुकंदर, बीटरूट में मिलता है, पपायाज, मैंगोज, येलो फ्रूट्स, इनमें हमारे को विटामिन ए मिलता है, एग्स में विटामिन ए मिलता है। विटामिन सी जो है वो आमला, सिट्रस फ्रूट्स में मिल जाता है, लेमन, ये सब चीजें इंपॉर्टेंट हैं। और ई जो विटामिन है, एलमंड्स हो गया, ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स हो गए, फिश हो गया, तो इन सब चीजों में विटामिन ए भी आ जाता है। तो ये सारे जो डाइट है ये बहुत इंपॉर्टेंट है रेटिना के लिए, आई हेल्थ के लिए ओवरऑल, एंड जिसकी आईज थोड़ी भी वीक है उनके देयर आर चांसेस ऑफ रेटिना बिकमिंग वीक, दे मस्ट टेक अ गुड हेल्दी डाइट। व्हाइल इट इज नॉट डायरेक्टली कोरिलेटेड, ऐसा नहीं है कि अच्छा डाइट लिया तो उसका चश्मा हट जाएगा या कुछ, बट अच्छा डाइट लेने से ओवरऑल आई हेल्थ अच्छी रहेगी, आई स्ट्रेन फटीग कम रहेगा, एंड बच्चे का रेटिना हेल्थ अच्छा रहेगा, सो वी मस्ट रेकमेंड अ गुड डाइट। अदर देन दिस, आप लोग जनरल डाइट क्या रेकमेंड करते हैं बच्चों के लिए डॉक्टर साहब? सर आपने डाइट बताया जो कलर फ्रूट हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट हैं, जैसे येलो कलर के फ्रूट्स हैं आपने बताया, चुकंदर है, गाजर है, कैरेट्स हैं, तो ये आई हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है। कुछ ओमेगा 3 फैटी एसिड का भी रोल है?
ओमेगा थ्री फैटी एसिड को रिसर्च में इन्होंने पाया है कि आई के ड्राइनेस के लिए इम्पोर्टेंट है, आई के यू नो रेटिनास के लिए इम्पोर्टेंट है, आई के ओवरऑल एपिथेलियल हेल्थ जो बाहर के सर्फेसिज हैं उसके लिए ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स इम्पोर्टेंट है, ब्रेन डेवलपमेंट के लिए भी ओमेगा फैटी एसिड्स इम्पोर्टेंट है. सो आई थिंक नॉर्मली अगर हम अच्छे डाइट ले रहे हैं, नट्स वगैरह ले रहे हैं, वॉलनट्स बहुत अच्छे हैं, वॉलनट्स में मिलता है, ये सब कवर हो जाता है. बट कुछ सप्लीमेंट्स भी हैं जो अगर बच्चा डाइट अच्छी नहीं लेता कि आप यूज कर सकते हैं, which I think are helpful for development of the brain also and the eye also. Okay, तो आप कह रहे हैं कि इसका मतलब omega 3 fatty acid बच्चों के लिए बहुत useful है eyes wise भी. अच्छा, आज कुछ बच्चों की आंखों के नीचे काले घेरे नजर आते हैं, इसको लेकर पेरेंट्स बहुत चिंतित रहते हैं. काले घेरों का जो कारण है वो नॉर्मली बच्चों में एलर्जी माना जाता है कि अगर बच्चा बार बार आई रब करे, बार बार टच करे तो ऐसे में काले घेरे बनते हैं. डाइटरी डेफिशिएंसीज भी कई बार हो सकती है, डिहाइड्रेशन भी कारण हो सकता है इसका, बट मोस्ट ऑफ द टाइम्स आई एलर्जीज के साथ एसोसिएटेड होता है, और जो या फिर आई रबिंग के साथ जो आई वीकनेस के साथ होता है, जैसे ग्लासेस बच्चा नहीं डाल रहा, उसको क्लियर नहीं दिख रहा, वो बार बार आंख पे हाथ लगाता है, उससे भी कई बार ऐसा बन जाता है. ओके, मतलब एलर्जीज की वजह से आंख के नीचे थोड़ा ब्लैक ह्यू दिखता है. एब्सोल्युटली, आंखें बड़ी भारी भारी सी होती है, सैगिंग सी हो जाती है हल्की सी, वो क्या कारण है सर? वो कारण अगेन एलर्जी हो सकता है, सीजनल एलर्जी, कंजंक्टिवाइटिस, आई का ड्राइनेस हो सकता है. ज्यादातर यही रीजंस हैं जो पफी आईज करते हैं बच्चों में. थोड़ा साल्ट इनटेक लेने से भी कहते हैं पफी आईज हो जाती है, वो डाइट चेंजेस जो जंक फूड वगैरह ज्यादा खाते हैं तो उससे भी उनकी आईज थोड़ा पफी हो जाती है. क्योंकि जैसे आजकल यहाँ पे नॉर्थ में एलर्जी का टाइम है, चेंज ऑफ वेदर का टाइम है, तो एलर्जिक कंजंक्टिवाइटिस बहुत कॉमन है. बट एलर्जिक कंजंक्टिवाइटिस के लिए कोई बहुत इफेक्टिव ट्रीटमेंट नहीं है. पहले क्रोमोलिन सोडियम आई ड्रॉप आती थी जो हम लोग यूज करते थे, और तीन तीन चार चार हफ्ते डालने के बाद उसका इफेक्ट आता था. तो अब टीयर ड्रॉप डालने के अलावा कोई और इफेक्टिव ट्रीटमेंट आप लोग प्रोवाइड करते हैं एलर्जिक कंजंक्टिवाइटिस के लिए, या जैसे जिस सीजन में एलर्जिक कंजंक्टिवाइटिस होनी है, जैसे प्रोन है, तो जैसे एग्जाम सीजन है, जनरली मार्च वाला और अक्टूबर वाला सीजन है, तो क्या एक महीना पहले कोई से प्रोफाइल दवाई लेनी चाहिए, आई स्पेशलिस्ट से मिलना चाहिए, या जब आंखों में प्रॉब्लम हो तब भी जाना चाहिए? So, एलर्जी कंजंक्टिवाइटिस जैसे किसी भी एलर्जी के लिए होता है कि फर्स्ट चीज प्रिवेंशन होती है. सो अगर बच्चे को उस सीजन में होता है तो बच्चे अगर डस्ट से है या किसी पर्टिकुलर चीज से अगर आपको पता है तो वो चीज आपको अवॉइड करनी है जहां तक हो सके. बच्चों में करना मुश्किल है मानते हैं. दूसरी चीज जो होती है इसमें एंटी एलर्जिक आई ड्रॉप. सो बच्चों में एंटी एलर्जिक आई ड्रॉप स्पेशल होते हैं, लुब्रिकेटिंग ड्रॉप्स होते हैं जो आईज को वॉश करते रहे. लाइक बच्चा बाहर से अंदर आए तो उसको वॉश करें उसकी आईज. अक्सर हमने ये देखा है कि कई बार बच्चों को यू नो स्टेरॉइड वगैरह दे दिया जाता है केमिस्ट शॉप से कि आप ये डालो इससे ठीक हो जाएगा. तो बहुत केयरफुली यूज करना है ऐसी वाली चीजें, ये चीज नुकसान करती है. दो ये इमीडिएट बेनिफिट तो देती है, बाकी अदरवाइज एंटी एलर्जिक आई ड्रॉप्स, लुब्रिकेटिंग आई ड्रॉप्स, इम्यूनो मॉड्यूलेटर आई ड्रॉप्स एंड स्टेरॉइड आई ड्रॉप्स तो इस कैटेगरी में आते हैं. अवॉइडेंस ऑफ एलर्जन मेन चीज है. उसके अलावा बच्चे को कूल कंप्रेसेस कर सकते हैं, ठंडी सिकाई कर सकते हैं आंखों पे, आइस को वॉश कर सकते हैं फ्रीक्वेंटली. एंड अगर आप ये पहले से वॉशिंग और कूल कंप्रेसेस करेंगे तो ये एलर्जी वैसे ही थोड़ा कम हो जाती है. बट इफ इट कम्स देन यू रिक्वायर द मेडिसिन. प्रोफाइलेक्टिक दवाई हम सिर्फ तभी कहते हैं किसी को बहुत रिपीटेड हर सीजन में आ रहा हो, तब हम कहते हैं कि हाँ पहले से दवाई शुरू कर. क्या ये आई एलर्जीज की वजह से कुछ रिफ्रैक्टरी एरर भी डेवलप हो जाती है, कुछ चश्मा वगैरह लगाने की जरूरत भी पड़ जाती है? रिपीटेड रबिंग, अगर बच्चा रिपीटेडली रब करे अपनी आईज तो ऐसे केसेस में सिलेंड्रिकल नंबर या एस्टिगमेटिज्म नंबर आ जाता है बच्चों में कई बार. ओके, अच्छा, जैसे बच्चों को ना पतंग उड़ाने का बड़ा शौक है, तो क्या पतंग उन्हें उड़ाते हुए धूप की तरफ देखते हैं तो वो सही आदत है, या उन्हें कोई चश्मा लगा के पतंग उड़ानी चाहिए, आंख लगा के पतंग उड़ानी चाहिए, इस बारे में बताइए. जो सनलाइट की तरफ देखना अच्छी इज नॉट अ गुड आइडिया एट ऑल. सो बच्चों को अगर ऐसा पतंग उड़ाना है, कुछ उतारना है, उड़ाना है, तो एक तो धूप की तरफ से नहीं, अपोजिट डायरेक्शन में देखना चाहिए. शाम का समय अच्छा समय है, स्पेशल ग्लासेस डालना है अगर आप ब्राइट सनलाइट में
पतंग उड़ा रहे हैं, वैसे हमारे आईज आर मेड इन सच अ वे दैट दे प्रोटेक्ट देमसेल्व्स. इंडियन आईज जो है, हमारे इंडियन लोगों की, भारतीय लोगों की आईज डार्क पिगमेंटेड है, तो वैसे वो काफी सारी लाइट को तो अब्सॉर्ब कर लेती है. दूसरी चीज, जो हमारी आईज है उसके प्यूपिल्स होते हैं जो छोटे हो जाते हैं तेज धूप में, सो कहीं ना कहीं खुद को प्रोटेक्ट तो करता है, बट आप डायरेक्टली सन की तरफ ना देखें, वो चीज आईज के लिए डैमेज कर देती है रेटिना को. क्या उसमें अल्ट्रावायलेट रेज डैमेज कर देती है, क्या हो जाता है, या ब्लू लाइट उससे जो निकलती है वो डैमेज कर देती है? इट इज नहीं, उसका जो अल्ट्रावायलेट रेज है वो डैमेज कर देता है, ब्लू लाइट्स भी डैमेज करती है, बट ब्लू सो बेसिकली वायलेट और अल्ट्रावायलेट साइड की जो लाइट्स हैं वो प्रॉब्लम क्रिएट करती है, बट ब्लू लाइट्स जो है नॉर्मल जो विजिबल स्पेक्ट्रम की ब्लू लाइट्स है वो कोई इमीडिएट डैमेज नहीं करती, वो ओवर वेरी लॉन्ग टर्म हम करें तो पॉसिबल डैमेज है, बट जो अल्ट्रावायलेट है वो शॉर्ट एक्सपोजर भी, आपने एक मिनट दो मिनट भी धूप में सीधा देख लिया सूरज की तरफ तो वो डैमेज कर देती है. ओके, तो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, सूर्य की तरफ ना देखें, जबकि जनरली हमारे इधर या नॉर्थ में टेंडेंसी है कि जब ग्रहण पड़ा हो तो सूर्य की तरफ ना देखें, बट आपकी बातों से मुझे लग रहा है कि कभी भी सूर्य की तरफ डायरेक्ट ना देखें, नहीं देखना चाहिए. और ये ग्रहण के समय जो कहते हैं, ग्रहण के समय भी इसलिए कहते हैं क्योंकि क्या है कि नॉर्मल विजिबल लाइट तो ब्लॉक हो जाती है, लेकिन अल्ट्रावायलेट लाइट तो आ ही रहा है सन से, तो हमें हम आराम से देख पाते हैं, हमारा प्यूपल भी कंस्ट्रिक्ट नहीं होता है, वो भी चौड़ा रहता है और ज्यादा अल्ट्रावायलेट मिलेगा और वो और लाइट अंदर घुस जाती है, डैमेज हो जाता है. ओके ओके, राइट सर, राइट. सो अब जैसे इस समय होली का सीजन भी आने वाला है और बच्चे कलर वगैरह यूज करते हैं, तो ऐसे में कैसे बच्चों की आंखों को प्रोटेक्ट करा जाए? सो होली के टाइम हमारे पास बहुत बच्चे आते हैं जिनके आईज में कलर चले जाता है, केमिकल्स चले जाते हैं, वन हैज टू बी केयरफुल. देखिए, एक तो पहली बात है, अगर आप यूज करें तो आप कोशिश करें कि ऑर्गेनिक कलर्स से प्ले करें. ऑर्गेनिक कलर्स कम से कम आईज को बहुत ज्यादा डैमेज नहीं करते हैं, जो केमिकल बेस्ड कलर्स हैं, जो अल्कलाइन कलर्स हैं, वो आईज को ज्यादा डैमेज करते हैं, केमिकल बर्न तक कर देते हैं आई की सर्फेस को. सो एक चीज, होली के टाइम अगर हो सके तो ऊपर प्रोटेक्टिव चश्मा डाल के करें. अब तो कोरोना में हर किसी ने देख लिया प्रोटेक्टिव चश्मे, तो एक अच्छा आइडिया है. नहीं तो आप इमीडिएटली आंखों को वॉश करें, अगर कलर अंदर चले गए आंखों के अंदर, खुले पानी में खूब सारा पानी यूज करके और अपने नियरेस्ट आई डॉक्टर से एक बार मिलें. क्या आई के अंदर छोटी मोटी इरिटेशन भी बहुत बड़ी प्रॉब्लम बन सकती है, छोटी मोटी इंजरी भी बहुत बड़ी प्रॉब्लम बन सकती है? बिल्कुल, कई बार सबसे छोटी इरिटेशन हमने देखा है कॉर्निया के ऊपर कोई प्रॉब्लम हो जाए, जो ये काली पुतली है वो आई का कॉर्निया पूरा इन्फेक्ट कर सकती है, गला भी सकती है. आमतौर पे हमारे ह्यूमन बॉडी ऐसे बनी है, सिमिलरली ऑर्गन सारे ऐसे बने कि वो अपने आप को कहीं ना कहीं प्रोटेक्ट करते हैं, अपने आप को ठीक भी कर लेते हैं. बट बच्चों के तौर में आई वुड से इट्स ऑलवेज बेटर कि आप जाके एक बार दिखा लें, क्योंकि बच्चा एक्सप्रेस नहीं कर पाते कई बार कि एग्जैक्टली क्या हो रहा है, और वो कोई ना कोई आई डॉक्टर एक बार देख ले तो बेटर. ऐसा है, मेरे पास बहुत बच्चे आते हैं जिनकी आई में कोई ना कोई फॉरन बॉडी, कोई ना कोई एक्स्ट्रा पार्टिकल बहुत समय से 2-3 हफ्ते से रहता है, और वो इरिटेट हो रहे होते हैं, वो पेरेंट्स को लगता है अभी पता नहीं क्यों, और कहीं और दिखाया भी है और नॉर्मल जगह मिस हो जाता है. तो हमारे पास स्पेशल इक्विपमेंट होता है जिससे हम आईज को देख सकते हैं, एंड वी आर एबल टू रिमूव दोज पार्टिकल्स. सो इट इज ऑलवेज गुड कि अगर परसिस्टेंट कोई प्रॉब्लम इरिटेशन हो रहा है बच्चे को, तो कुछ मिनटों से कर या कुछ आधा एक घंटा, तो आप जाके जरूर दिखाएं. जैसे जिस समय बच्चे को एकदम फॉरन बॉडी गई है, कोई तिनका चला गया उसकी आंख में, कोई बाल चला गया, तो इमीडिएटली डॉक्टर तो एकदम नहीं मिलेगा और एकदम समझ में भी नहीं आता किस डॉक्टर के पास जाएं, कैसे जाएं, उस समय एक प्राइमरी इमरजेंसी मैनेजमेंट क्या होना चाहिए पेरेंट्स के द्वारा अगर बच्चे की आंख में कुछ गिर गया? तो पहली चीज तो बच्चे को प्रिवेंट करें कि वो आंख को बहुत ज्यादा मसले ना या मले ना, ही शुड नॉट रब टू हार्ड, नहीं तो अगर कोई चीज है वो और अंदर जाएगी. दूसरा, बच्चे को आप लिटा करके आईज को वॉश करें अच्छे से. अगर बच्चा स्प्लैश अलाउ करेगा उसे तो इट इज स्टिल नॉट वेरी प्रेफर्ड मींस. करेक्ट मीन्स है उसको लिटा करके एक पेरेंट हल्का सा आंख खोले और दूसरा पेरेंट या तो किसी कटोरी या किसी से उसमें वाटर का थोड़ा सा रेगुलर फ्लो डाले. उसके बावजूद आप एक बार खुद देखें कि उसके अंदर कुछ आपको विजिबल तो नहीं हो रहा, कोई बाल, कोई लैश या कुछ और ऐसी चीज, बट स्टिल इट इज स्टिल अ गुड आइडिया. मैं फिर बोलता हूँ कि आप जाकर के जरूर या तो अपने नियरेस्ट पीडियाट्रिशियन को दिखाएं जो एक बार उस पर नजर मार सकता है, नहीं तो आप किसी आई डॉक्टर को दिखाएं. एंड जो लैसिक के बारे में आप बताए थे, लैसिक लेजर, वो 18 साल के बाद करना चाहिए? लैसिक 18 साल के बाद ही सोचते हैं. क्या वो वन टाइम ट्रीटमेंट है, एक बार हो गया फिर उसके बाद दोबारा नहीं करना पड़ता, या उसमें
10-12 साल बाद दोबारा करेक्शन आ जाता, दोबारा चेक कराना। मोस्ट ऑफ द टाइम, मेजॉरिटी ऑफ द टाइम लैसिक एक बार में ही ठीक कर देता है, बट हाँ कुछ केसेस में उसमें रेकर हो जाती है पावर और वो वापस आ सकती है जिसमें उसको रिविजन की रिक्वायरमेंट आती है। पर्सनली मैं बहुत ज्यादा लैसिक रेकमेंड नहीं करता हूँ अनलेस एंड कोई खास ही रिक्वायरमेंट हो स्पेक्स न डालने की, बिकॉज हर प्रोसीजर के अपने रिस्क भी होते हैं। बट अगर आप एक अच्छे आई डॉक्टर के सेंटर से, लैसिक सेंटर से चेकअप कराते हैं डिटेल्ड एंड वो सारा इवेल्युएशन करते हैं, तो उसका सेफ्टी मार्जिन बहुत अच्छा है। सो इफ एवरीथिंग इज इन गुड ऑर्डर इन योर आई, तो आप उसको प्लान कर सकते हैं। अगर कहीं भी कुछ प्रॉब्लमेटिक है, कुछ शक का है, तो इट इज बेटर कि आप ग्लासेस या कॉन्टैक्ट लेंस या किसी और प्रोसेस पे रहें। अच्छा सर, ये कन्वर्जेंस इनसफिशिएंसी क्या होती है? आई स्ट्रेन जैसे एक बड़ा कॉमन है, हमने सुना है आई वाले डॉक्टर के पास गए बच्चे और फिर उन्हें एक्सरसाइज कराते हैं। व्हाट इज दिस कन्वर्जेंस इनसफिशिएंसी? कन्वर्जेंस इनसफिशिएंसी इज बेसिकली एबिलिटी, जो हमारा फोकसिंग, नियर फोकसिंग की एबिलिटी है कि दोनों आईज को एक साथ ऐसे कन्वर्ज करना, जैसे भी हम किसी नजदीकी चीज को देखते हैं तो दोनों आंखें ऐसे एंगल लेकर उसको फोकस करती है, तो ये एंगल का प्रॉपर फोकस ना बनना इनसफिशिएंसी है। तो इसमें बेसिक पेन पेंसिल एक्सरसाइज करते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ कैसे कर सकते हैं। ऐसे पेन या पेंसिल लेकर के उसको धीरे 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 आंख के पास लाएंगे, धीरे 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 दूर ले जाएंगे। मोटा मोटी अगर हम सोचें तो एक हाथ के फासले तक ले आइए और एक बाजू के फासले से दूर ले जाए, तो इस चीज को आप कर सकते हैं 10 times के आसपास। अच्छा, जैसे लड़कियों को फैशन करने की, मेकअप करने की बहुत आदत होती है, बहुत सी बच्चे आंखों पे कुछ लश्कारा या ये सब लगाते हैं, इस बारे में आप कुछ प्रिकॉशंस बताएंगे बच्चों को? इसके नुकसान भी हो सकते हैं कुछ? सो मोस्ट ऑफ द टाइम्स देखिए, हम लोग रेकमेंड करते हैं कि आप आई मेकअप वगैरह मिनिमम रखें, क्योंकि इवन दो आप ऑर्गेनिक यूज कर सकते हैं और हम प्रेफर करते हैं कि आप मतलब नेचुरल हर्बल ऑर्गेनिक ये वाले यूज करें रादर सिंथेटिक और केमिकल और बच्चों में खास तौर पे, बट फिर भी यू नो ये अंदर कहीं ना कहीं जाके प्रॉब्लम कर सकते हैं। यहाँ पे बहुत सारे आईलिड ऊपर ग्लैंड्स होते हैं जो कभी ब्लॉक हो सकते हैं इनसे, उसके बाद कहीं ना कहीं इसमें सिस्ट बन जाते हैं, या अगर बच्चे ने प्रॉपरली उसको रिमूव नहीं किया बाद में, वो भी एक प्रॉब्लम है। तो अगर हो रहा है ऐसा, बच्चा कर रहा है, आई नो टीनेज में ऐसा बच्चे करते हैं और रिक्वायरमेंट भी होती है सोशली, तो आई वुड से पेरेंट्स शुड ऑलवेज सुपरवाइज द चाइल्ड एंड मेक श्योर दैट वो प्रॉपरली इसको क्लीन करे बाद में, बट अगेन कीप इट ओनली फॉर सोशल ओकेजंस, एज अ रूटीन ना बनाए और कम से कम यूज करें। अच्छा, जो टीयर ड्रॉप्स है, जो ड्राई आई है, उनमें हम टीयर ड्रॉप्स वगैरह काफी यूज करते हैं, तो टीयर ड्रॉप दो तरह की मार्केट में आती है, विद प्रिजर्वेटिव विदाउट प्रिजर्वेटिव। विच शुड बी यूज एंड प्रिजर्वेटिव वाली क्यों आती है, अगर वो नहीं यूज करनी चाहिए, और कितने समय बाद टीयर ड्रॉप या आई ड्रॉप चेंज करनी चाहिए अगर आपको रेगुलर डालनी पड़ रही है, 1 week, 2 week, 3 weeks? So, जैसे आपने बताया टीयर ड्रॉप्स अलग अलग वैरायटी की आती है, टीयर ड्रॉप्स के अंदर कंपाउंड होता है, टीयर ड्रॉप्स जो है वो पानी नहीं है, वो पानी के अलावा उसके अंदर केमिकल कंपाउंड्स होते हैं, तो बेस्ड ऑन की कंपाउंड कितना स्टेबल है, किस टाइप का कंपाउंड यूज कर रहा है, कितने लॉन्गेविटी के लिए है, उसमें कुछ ऑस्मो प्रोटेक्शन है या नहीं है, एपिथेलियल के लिए कोई इश्यूज है या नहीं है, उसके बेसिस पे वो पर्टिकुलर यू नो टीयर ड्रॉप को प्रिजर्वेटिव की रिक्वायरमेंट हो सकती है, बट प्रिजर्वेटिव फ्री वाले बेस्ट है, बिकॉज प्रिजर्वेटिव के अपने साइड इफेक्ट्स होते हैं, वो भी एक केमिकल है, हम तो कहते हैं बच्चों में कम से कम केमिकल्स यूज करो, दैट इज मोर इम्पॉर्टेंट। बट द थिंग इज दैट लुब्रिकेशन ड्रॉप्स आर अवेलेबल ओवर द काउंटर, सो लॉट ऑफ पेरेंट्स विल और पीपल विल यूज इट एंड देन कीप इट विद यू फॉर लॉन्ग टाइम, तो खोलने के बाद 30 days में उसको यूज करके डिस्कार्ड करना है बॉटल को, नहीं तो वो इसमें इन्फेक्शन बन सकता है, और पर्टिकुलरली जो प्रिजर्वेटिव फ्री वाले हैं उसमें तो वो बैक्टीरिया आराम से ग्रो कर सकता है, सो आपको डिस्कार्ड करना है 30 दिन के अंदर अंदर। एंड टीयर ड्रॉप्स आर अवेलेबल, आप केमिस्ट शॉप से डायरेक्टली भी ले सकते हैं, फार्मेसी से ओवर द काउंटर वो स्पेसिफिक वाले अवेलेबल हैं, दोज वंस विच आर अवेलेबल आर नॉर्मली प्रिजर्वेटिव फ्री एंड दे आर यू कैन यूज क्वाइट सेफली। अच्छा, कुछ बच्चों के अंदर डैंड्रफ की वजह से आईज पे भी डैंड्रफ जमा हो जाती है एंड दैट इज क्वाइट कॉमन, तो उसको कैसे डील करना है? बिल्कुल, हम उसमें ना बच्चों के लिए लिड हाइजीन क्लीनिंग कराते हैं आईलैश मार्जिन्स को, तो नॉर्मली हम लोग बेबी शैम्पू या कुछ लेके थोड़ा सा उसमें पानी डाल करके उसको क्लीन करके हम आईलैश मार्जिन्स क्लीन कराने को बोलते हैं पेरेंट्स को। लिड हाइजीन अगर मेंटेन करेगा बच्चा तो ये ठीक रहेगा, नहीं बनेगा। काफी बार बच्चे साबुन लगवाने ही नहीं देते अपने फेसेस पे, अपने आईज के आसपास, उनको एक डर रहता है, तो उससे ये चीजें बढ़ती हैं। नो टियर शैम्पू यूज कर सकते हैं वो लोग? नो टियर शैम्पू यूज कर सकते हैं।
अच्छा एक चीज में बहुत इंपॉर्टेंट भूल गया पूछना आपसे, स्टाई बच्चों में बहुत कॉमन है, स्टाई की क्या रीजन है स्टाई बनने का, और कैसे उसे प्रिवेंट करा जा सकता है, या किसी बच्चे में रिकरेंट स्टाई हो रही है तो उसे कैसे अप्रोच करना? जो स्टाइज बेसिकली क्या है, स्टाइज जो आई के ग्लैंड्स है उसकी इन्फेक्शन है। इसका कारण या तो बच्चा बार बार गंदे हाथ लगा रहा है, बच्चे आमतौर पर उतना हाइजीन मेंटेन नहीं कर सकते, या उसको रिक्वायरमेंट है ग्लासेस की और वो उसको क्लियर नहीं दिखता, वो अगेन बार बार हैंड टच करता है। तो ये कॉमनेस्ट कॉजेज है। बच्चों में स्वेटिंग ज्यादा होता है, बच्चों में इन्फेक्शन ज्यादा है, हाइजीन लेवल थोड़ा कम रखते हैं, ये सारे कॉजेज हैं बच्चों में स्टाई ज्यादा होने के। नॉर्मल ट्रीटमेंट स्टाई का गर्म सिकाई है, कुछ ऑइंटमेंट्स देते हैं हम लोग और उससे वो ठीक हो जाता है, फट जाता है, और ये बहुत कॉमन है रूरल एरियाज में, और भी ज्यादा कॉमन है। बच्चे आंखें क्यों रब करते हैं इतनी ज्यादा? ड्राइनेस के अलावा कोई और रीजन भी है जिसकी वजह से वो रब करते हैं? या तो रिफ्रैक्टिव एरर होता है, ड्राइनेस होता है, एलर्जीज होता है, सो मोस्ट ऑफ द टाइम्स तो यही कारण है। बच्चों की नॉर्मली थोड़ी फिजिटी रहते हैं तो आईज आर यू नो इट्स एक हैबिट बन जाती है काफी। क्या गर्म पानी की सिकाई से पलकों की क्या ड्राइनेस थोड़ी कम हो जाती है? कहते हैं उससे टीयर्स ज्यादा बनते हैं, अगर थोड़ी 5 मिनट की अगर गर्म पानी से सिकाई कर दें पलकों की, तो उसमें टीयर डक्ट जो है बिल्कुल वो डक्ट जो है वो ओपन हो जाते हैं और टीयर बनने लगता है, थोड़ा तो ड्राई आई में फायदा होता है। यदि अगर आपको एलर्जी का है तो ड्राइनेस का तो एलर्जी बढ़ जाएगी, वो ठंडी सिकाई चाहिए, बट आप बच्चे की आईज को अदरवाइज क्लीन रखें, हाइजीन मेंटेन रखें, यू नो मेक श्योर बच्चा सोप लगा के क्लीन करे तो उसी में ठीक रहता है। थोड़ा बहुत तो हर बच्चा रब करता है नींद के टाइम, स्लीप के टाइम, उतना नॉर्मल है, बट अगर बच्चा परसिस्टेंट रबिंग कर रहा है तो फिर एक बार जाकर दिखाना चाहिए किसी डॉक्टर। और जो क्या कोविड से भी आई इन्फेक्शन हो जाता है, कोरोना से आई इन्फेक्शन हो जाता है? कोरोना से भी आई इन्फेक्शन हो, कोई आई कोरोना से पिंक आई इन्फेक्शन होता है, रेड आई बनता है, हाँ आई? वो कंजंक्टिवाइटिस टाइप का रेड आई बन जाता है कोरोना से, तो रेयर है, बहुत रेयर है, बट ऐसा पॉसिबिलिटी है। उसको हम लोग एज अ नॉर्मल रूटीन सिम्टोमेटिक जैसे नॉर्मल कंजंक्टिवाइटिस बनता है उस टाइप का ही ट्रीट करते हैं वायरल कंजंक्टिवाइटिस की। डॉक्टर दिग्विजय थैंक यू, आपने हमें बहुत हम तो बच्चों को रूटीन देखते रहते हैं, सो वी आर ऑलवेज वेलकमिंग, हम सारे पेरेंट्स के क्वेश्चंस यू नो ऑलवेज वी आर वेलकमिंग। सो अब लास्ट में आप दो टिप दे दीजिए कि आंखों की सफाई कैसे करनी है, क्या एक ही तौलिए से सभी लोग अपनी आंखें साफ कर सकते हैं या डिफरेंट टॉवल यूज करने चाहिए, मदर का अलग, फादर का अलग, बेबी का अलग, थोड़ा एक ही जनरल गाइडलाइन दीजिए आंखों की सफाई कैसे करनी है, और कई बार आंखों में पानी जा रहा होता है तो कैसे पूछना है, एक जनरल आई हाइजीन और लिड हाइजीन ये बता दीजिए। सो आई थिंक हाँ एट द एंड आई विल से कि हाइजीन बहुत जरूरी है। आई थिंक पूरा क्रक्स ऑफ द मैटर है कि हाइजीन इज द फर्स्ट थिंग दैट विल प्रिवेंट लॉट ऑफ प्रॉब्लम्स इन द आई। टॉवल्स कॉमन नहीं होना चाहिए, टॉवल्स की रिक्वायरमेंट भी नहीं है नॉर्मली आई हाइजीन के लिए। यू कैन यूज क्लीन टिश्यूज, क्लीन हैंडकरचिफ ले सकते हैं, बच्चे का अलग टॉवल रखें। वॉशिंग इज इंपॉर्टेंट, सोप यू शुड बी यूजिंग अराउंड दैट एरिया। नो टीयर शैम्पू जैसे मैंने बताया आप यूज कर सकते हैं अगर बच्चे का हाइजीन खराब है, बट अगर रेगुलरली नॉर्मली रूटीनली बात के टाइम बच्चा अच्छे से धोलेगा तो दैट इज गुड इनफ। जिस बच्चे ने कोई स्टिकीनेस है, एलर्जी है कुछ है, उसमें हम लोग फिर वाटर एंड कॉटन या किसी सॉफ्ट क्लॉथ के साथ क्लीन करते हैं, बट यस यू शुड नॉट बी शेयरिंग, और दो बच्चों में भी आपस में शेयर नहीं करना चाहिए। हर एक का अलग बैक्टीरिया होता है स्किन और आइज पे, तो ओके, अगर ट्रांसमिट क्रॉस ट्रांसफर नहीं होना चाहिए। अगर घर में किसी एक व्यक्ति को पिंक आई हो जाए या कंजेक्टिवाइटिस हो जाए तो बाकी लोगों को कैसे बचा सकते हैं? उन्हें सबको ड्रॉप डालें, आई ड्रॉप जो बाकी बचे हुए हैं, या कुछ और कर सकते हैं? नहीं, हमें कांटेक्ट प्रिकॉशन मेंटेन करना है, हाथ धोते रहना है जैसे हम लोग अभी कोविड के टाइम करते हैं, उसको टॉवल कॉमन नहीं शेयर करना, पिल्लो कवर्स कॉमन नहीं शेयर करना। ये कंजंक्टिवाइटिस एक दूसरे की आंख में देखने से नहीं होता, ये किसी ना किसी के कांटेक्ट के थ्रू ट्रेवल होता है। या तो उसने हाथ अपना आई रब किया इन्फेक्टेड आई, फिर उसने आपसे शेक हैंड कर लिया, या आपको कोई चीज पकड़ाई, आपने अपना आंख रब कर दिया, तो वो आपके पास वायरस चले जाएगा। सो आपको बस वो चीज प्रिवेंट करना है कि वो रूट ना बने ट्रांसमिशन का। और आई थिंक वो जैसे आपने बताया भी वो यू नो इफ यू डोंट शेयर, इफ यू मेंटेन हाइजीन, तो उससे वो ठीक रहेगा। आई ड्रॉप्स भी सब देते हैं हम लोग, बट प्रिवेंटिव उतना नहीं होता है। वायरल इन्फेक्शन में तो आप जानते हैं कि यू नो यू रिक्वायर मोर ऑफ दिस कॉन्टेक्ट प्रिकॉशन। थैंक यू सर, थैंक यू, आपने सभी टॉपिक्स पे मैं जितना जर्नल पूछ सकता था आपने सभी के बारे में बताया, और इससे हमारे पेरेंट्स को बहुत ही फायदा होगा। So, Dr. Anuj, with this, we have also received a couple of questions from the parents.
And though we are covering major with the children, but the adults are also keen to know what about them. So one of the question come, maybe that gentleman is driving a lot, and at times when they drive, they also get the eye gets tired, and sometimes that creates some allergic kind of experience. Any advice, Dr. Dipijay? So I think driving is again like you must blink your eyes frequently. We tend not to blink, and then you can use lubricant eye drops. Don't keep the AC blower right on your face. Mirror bhi agar gaadi ka hai to usko midway se upar close rakhe taki hawa seedha face pe na lage. So these precautions will, you know, help out, and you can use glasses in the sunlight. Nice. That is going to help all of us, even for the kids. Now, yes. There is a question, Ani. At times, the kids do prank by pulling the eyeballs to the center. Will it affect the eye? No, it doesn't affect the eye. They're able to do that temporarily or transiently. It is more of a myth ki usse wahi phas jayegi aankh. But that said, it's not something that you should, you should advise the children not to do it, because that can, create unnecessarily pain sensation for them later. Okay, nice. So there is a question for from a mom. He's saying, I suspect my 10-year niece, has squint. As of now, there is no non-cosmetic problem. Could it be genetic? As her grandfather too has squint, what could be the remedy? There are genetic involvements in squint. Squint mein genes involved hote hain. It's not necessary that it has to be genetic, but there is a high chance. So if there is a family history of squint, then you should get your children checked. And so this is a different question. I don't know whether we'll be able to answer it. Kisi bachche ki ek eye ke lens completely gir gayi hai. What could be the treatment? Is it in that case, maybe there was a cataract or some surgery and the lens was put inside. Ya to wo us cheez ko explain kar rahe hain, ya fir wo palak ki baat kar rahe hain jisko hum ptosis kehte hain, drooping eyes. I'm exact clarity nahi aa raha mere ko, but either of the two, ye manageable hai. Iska procedure hota hai, isko theek kiya ja sakta hai. Eye doctor se mile. Wonderful, Dr. Dipijay. I believe this is going to be a helpful bite for them. And the question, please recommend any lubricant eye drop. I think very specific question. Lubricant eye drops are available over the counter. Carboxymethyl cellulose ke drops hote hain. Those you can get over the counter also. Refresh Tears, for example, is one which is a preservative free eye drop. You can use that. Right, sir. I think you could answer quite a lot of questions. And the best part is when Dr. Anuj Rastogi, sir, is addressing you, his modesty is very high, because he sees plenty of children who come, be it neonatal or maybe at their adulthood. The questions are very appropriate, and I'm sure it is going to help all of us. Under this platform, of I'm the Best Mom and cover story cover page, we are covering various topics which are of great interest to all of us, be it pertain to the mother or child. Let it be with at the time of pregnancy, how to carry the pregnancy and with the most happiest manner, or let it be with eye health as we could cover today, or when the child is in fever or coughing or maybe showing some tantrum or hyperactivity. So with this platform cover page, cover story with Dr. Anuj Rastogi, we have been reaching out to the experts in India and giving great solution. So please continue attending this evening session, and the same will be available on I'm the Best Mom website and the social media. And do keep on posting your queries, which we will be taking up in maybe subsequent sessions. So it's an honor to have you, Dr. Dipijay sir. And Dr. Anuj Rastogi sir, thank you once again for your beautiful set of questions. Thank you, Deep. Thank you, Dr. Rastogi. Yes, I think those questions are very appropriate. Thank you. Thank you. Bye. Thank you so much. Thank you, attendees.